जिन्हा पर यह इल्ज़ाम लगाया जाता है कि वो एक वकील तो थे मगर अच्छे कानूनदान नहीं थे और ये बात किसी भी तौर पर सही है ही नहीं ये उस जमाने के उन वकीलों की राय थी जो कि खुद अच्छी बहस नहीं कर सकते थे क्योंकि ये कुदरत की तरफ से दिया हुआ एक तोहफा होता है तो ऐसे वकील जो अच्छी बहस व में इंगेज नहीं हो सकते तो वो अपने जूनियर्स की खिदमत लेते थे जो अच्छे बहस वबाशे में दीगर वकीलों के साथ कर लेते हैं जिरा में बहुत आगे से रहते हैं मामला मतलब टन के रखते हैं अगले तो उस जमाने के उन वकीलों की ये राय थी क़ायदेज़म रमत के बारे में जिसको आज भी पकड़ कर हमारे बहुत सारे गलत है और ये ताजुब की बात नहीं होती है अगर आप भैंसम से इंगेज नहीं हो सकते ये एक कुदरती अमल होता है एक कुदरत का निज़ाम इंसानी फितरत के एन हो सकता है मगर अपनी कमी कोताही को, को दबा कर किसी दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगाना ये बात ग़लत है क्योंकि कायद अजम रहमत या बैरिस्टर मोहम्मद अली जिना बहुत अच्छे कानून थे और जिन्हें को क़ानून के ऊपर पूरा ऊबू था हेक्टर बोलो ने उस जमाने में क़ायद आजम के साथी जो वकील थे या उनके जूनियर्स थे तो बोलित ने बम्बई जा के मुंबई हाई कोर्ट के अंदर उन बुज़ुर्गों को ढूंढा जिनमें से दो हिंदू और एक पारसी थे इन तीन उमर रसीदा बुजुर्ग वकीलों ने जो कि क़ायद अजम के साथ काम कर चुके थे उन्होंने क़ायद अजम की शख्सियत के मज़ीद खोले हैं और उनके बारे में उनकी शख्सियत के बारे में बहुत कुछ बताया है जो आपको हैक्टर बोल्थों की इस किताब में मिल जाएगा मोहतरमा फातमा जिन्ना की किताब में ये चीज़ें इसलिए नहीं मिल पाती हैं क्योंकि मोहतरमा फातमा जिन्ना की किताब के अंदर इनकी कामयाबी के बाद जिस वक्त ये कामयाब हुए हैं एक अच्छे वकील बन चुके थे जब से लेके आखिरी टाइम के जितने भी मामला हैं सिया के वो सारा कुछ सिर्फ़ उनकी ज़िंदगी के आखिरी जो चंद दिन थे उसके बारे में फिर वो डिस्कशन है यानी मुश्किल से उन्नीस सौ छः सात आठ तक की बात मोहतरमा फातमा जिना ने लिखी है उसके बाद वो नाइनटीन फोर्टी सेवन फोर्टी चली गई है बीच का सारा पोर्शन गायब है इसलिए हमें मजबूरन है हेक्टर बोले की किताब के ऊपर जाना पड़ता है क्योंकि जे एलाना की किताब जरा मुश्किल से मिलती है मार्केट में तो हेक्टर बोले की किताब की तरफ ही लोग रजू करते हैं तो इन तीन बुजुर्ग वकीलों से हेक्टर बोले ने अपनी रिसर्च के दरमियान इनसे पूछा कि क्या आप जिन्हें की काबिलियत से मुतासर थे या जी तौर पर भी उनको पसंद करते थे तो उस पर उन तीनों ने जो बात ये एज इट इज़ मैं आपको बताता हूँ तो उनमें से एक बोला मैं उन्हें वाक़ी पसंद करता था क्योंकि बड़े मुनसिफ मिजाज थे सियासी जिंदगी के अख्तिलाफ़ और तलखियों के बावजूद इनके दिल में कीना नहीं होता था वो सख्त मिजाज जरूर थे लेकिन कीने से बिल्कुल पाक थे मोहम्मद जिन्ना के हवाले से उन तीन में से एक वकील ने यह बात की थी और उनकी शख्सियत की तारीफ की थी एक और वकील से बोले तो बाद में मिला था उसने कैद अजम के बारे में ये कहा जब जिन्हा ने वकालत शुरू की उस वक्त बम्बई में वो वाहिद मुसलमान बैरिस्टर थे मुमकिन है कि कोई और भी हो लेकिन उनमें कोई काबिल जिक्र नाम नहीं था वकला में अक्सर हिंदू या पारसी थे और शायद वो इस बात पर खुश भी नहीं थे कि मुसलमान ताजरों के ख़ानदान का एक बैरिस्टर अपने काम में ऐसी गैर मामूली मेहनत कर रहा है इसलिए वो उन पर नुकत चीनी बहुत सख्ती से करते थे यानी जिना पर नुकत चीनी बहुत करते थे हकीकत यह है कि जिना की ज़िंदगी इशरत से बिल्कुल खाली थी वो अपने काम के सिवा किसी भी चीज़ में दिलचस्पी नहीं रखते थे वो रात दिन अपने मुकदमों की तैयारी में लगे रहते थे मैं अब भी चश्मे तस्वूर में उन्हें देख सकता हूँ दुबले पतले टेवरी पर बल डाले हुए हमेशा यूं मालूम होता कि बड़ी जल्दी में हैं। उनकी प्राइवेट लाइफ बहुत साफ सुथरी थी और उसके मतलब कभी भी किसी भी किस्म की कोई उल्टी सीधी बातें सुनने में नहीं मिली वो एक मेहनती और गैर शादीशुदा जवान थे वो ज़्यादा घुलते मिलते भी नहीं थे न तोज़ो वगैरह करते थे संजीदगी उनके मिजाज में इस दर्जे पे थी कि बहुत ही कम लोग उनसे दोस्ती करना चाहते थे और इस किस्म के किरदार पर लोग अमूमन तनकीद ज्यादा करते हैं बिलखसूस मशरक़ी ममालिक में जहाँ लोगों के पास काम कम और बातों की फुर्सत ज़्यादा है जहाँ इंसान की खामियाँ तो माफ़ कर दी जाती हैं लेकिन उसकी खूबियाँ हर फे तनकीद बन जाती हैं ये वो सीनियर एक वकील बोल रहा था जो बिल्कुल उमर के आखिरी हिस्से में हेक्ट्र भोलू के साथ मिला था हेक्ट्रथ्यू ने जिन दो हिंदुओं और एक पारसी वकील के इंटरव्यू किए थे उनमें से एक बताता है कि बेशक जी एक टेढ़े आदमी थे मगर मैंने कभी नहीं सुना कि उन्होंने कभी हेर फेर की हो ये बातें उनकी फितरत के ही खिलाफ थी उन्नीस तीन में से एक बुज़ुर्ग वकील ने यह वाक्य भी बताया कि 1903 में जेम्स मैकडोनल्ड जो के सी था उस जमाने की स्कॉटिश बॉम्बे कॉरपोरेशन का जो तो कि बहुत बड़ी फर्म होती थी उस जमाने में और ये कॉरपोरेशन तमाम की तमाम इंडिया के ऊपर छाई हुई थी और इसका जो ये सीईओ था इसका प्रेसिडेंट था इसके कनेक्शन हर जगह थे और बहुत अहम शख्सियत उस वक्त तस्वुर किया जाता था ये सदर ये जेम्स मैकडोनल्ड और यह हर किसी को मुंह भी नहीं लगाता था ये बहुत तुंद मिजाज आदमी था एक दफा इस कॉरपोरेशन का कोई मुकदमा चल रहा था बम्बई हाई कोर्ट के अंदर और ये इतना मशहूर कोई मुकदमा था जिसको सुनने के लिए बहुत सारे लोग इस अदालत के हाते में आ गए थे और इतने ज्यादा लोग जमा हो गए थे अदालत के अंदर के दरवाजे बंद करने पड़े थे जगह नहीं थी अदालत के अंदर लोग इतना मुकदमे को सुनने आ गए थे अदालत के अंदर ही एक मखसूस जगह होती है जहां पे सिर्फ वकील ही बैठ सकते हैं उसके अलावा कोई नहीं बैठता तो मोहम्मद अली जिना जिस वक्त अदालत में आए तो एक कुर्सी पर ये सर जेम्स मैकडोनल्ड बैठा हुआ था मोहम्मद अली जिना ने देखा कि अदालत के इस मखसूस हिस्से में जहाँ पे सिर्फ वकील ही बैठ सकते हैं यहाँ पर ये क्यों बैठे हुए हैं मोहम्मद अली जना ने जेम्स मैकडोनल्ड को कहा कि आप ये कुर्सी छोड़ें और वकीलों के इस अहाते से निकल के पीछे लोगों में जाएं। मैकड ने बहुत बुरा माना और कुर्सी छोड़ने से इनकार कर दिया इस पर मोहम्मद अली जिना ने उस अदालत के मुंशी से कहा कि इनसे कुर्सी खाली करवाएं। मुंशी बेचारे की तो उस वक्त हवा हो गई मैं यहाँ पे अदबी लफ्ज़ यूज़ कर सकता था मगर ब्रैकेट में रहते हुए यही लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा क्योंकि जहन गुला माना पहले भी थे और आज भी हैं उसने मना कर दिया उसने जिना को कहा मैं नहीं कहूँगा तो मोहम्मद अली जिना जो कि मोहम्मद अली जिना थे मुस्तबिल के कैद अजम बनने जा रहे थे अल्लाह ने उनको एक ऐसा सहर अता किया था उन्होंने सीधा मुंशी से कहा कि अगर वो ये बात नहीं मानेगा जाके नहीं कहेगा तो अभी जज साहब आने वाले हैं मैं उनसे आपके बारे में जिक्र करूंगा और फिर आप जानते हैं कि फिर आपके साथ क्या होंगे मुंशी साहब का तो आसान खता होगा क्योंकि उनको अपनी नौकरी की फिक्र थी इसको कहते हैं आगे कुआ पीछे खाई मजबूरी में जाके उसने फिर मैं जेम्स मैकडोनल्ड का कहा कि आप ये कुर्सी छोड़ दीजिए कहीं और जाके बैठ जाइए फिर बहरहाल उसका जो इंतजाम किया किया वो डिटेल इसमें मौजूद नहीं है मगर जेम्स मैकडोनल्ड भी जहाँदीदा शख्स था वो वहाँ से उठ के तो चला गया मगर उसने जाते जाते उस मुंशी से मोहम्मद अली जिना का नाम पूछ लिया और कुछ अरसे के बाद मोहम्मद अली जिना को अपनी कंपनी का लॉयर मुकर कर लिया जो कि एक बहुत गैरमूली बात थी ये आसान काम नहीं था इस बात की कसौटी को आप यूं रख लीजिए कि जब भी गोरे के साथ जिसका वास्ता पड़ता है वो ढंग से काम करता है और स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है तो गोरा उसकी कदर करता है स्पेशली किसी पौधे पे पहुँचा हुआ गोरा और ये मेरा अपना एक्सपीरियंस भी है जो चापलूस लोग होते हैं जो कि हमारे इस बर सही में बे हैं वो चापलूसी में अपना काम निकालते हैं और चापलूस औलादें और चापलूस लोग ही पैदा करते हैं और चाहते हैं कि हमारे पास भी चापलूसी रहें और जिना जैसे लोग उनसे बहुत ऊपर होते हैं और ऐसे ऊपर लोगों की बहुत कदर की जाती है

जिस पे जिना का लहजा भी टेढ़ा हो गया था तो उस पर उस जज को बहुत नागवार गुजरा और उसने कहा कि मिस्टर जिना आप किसी थर्ड ग्रेड के जज के सामने बात नहीं कर रहे हैं तो उस पर मोहम्मद अली जिना ने उस जज को रिप्लाई किया मैं ये बात जानता हूं मगर आप भी अपने जहन में रखिए कि आप किसी थर्ड ग्रेड के तीसरे दर्जे के वकील के साथ आप बात नहीं कर रहे हैं यानी इनडायरेक्ट शटअप कॉल थी कि आप अपने लहजे को अपनी तुम मिजाजी को काबू में रखिये

खुदा की तरफ से दी हुई थी और इनमें खुद इनकी कोशिशों का कम दखल होता था खुदा ने उन्हें बड़ा जबरदस्त वकील बनाया था और यूं मालूम होता था कि उनमें कोई पोषिदा हिस्स भी है जिसकी मदद से उन्हें मुकदमे में छुपे हुए पहलू और उनकी परेशानियां आसानी से नजर आ जाती हैं और यही इनके काबिलियत का राज था